हेलो एवरीवन। तो ये हमारे घर का मैंगो के पेड़ है जिसमें बहुत सारे मैंगो आए हैं ये समर सीज़न में। वैसे तो ये एक साल छोड़ के एक साल होता है क्योंकि ये हिमसागर मैंगो है। ये ज़्यादातर वेस्ट बंगाल में होता है और इसका टेस्ट भी बहुत मीठा है। साइज़ में भी बहुत बड़ा है ये, कुछ कुछ छोटे हैं। और ये देखिए कुछ कुछ मैंगो के कलर भी आना शुरू हो गए हैं। तो जिस तरीके का फ्लावर आया था उसके अकॉर्डिंग तो कम हुआ है, फिर भी बहुत सारे मैंगो हुआ है पेड़ में इस साल।